आप करेंगे, आप लोग प्लीज घर पे ट्राई ना करें। ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाइल्यूट है और उसमें जिंक ग्रैन्युल्स डाला, क्योंकि मेटल और एसिड रिएक्ट करके हाइड्रोजन गैस निकालते हैं। हम देखेंगे हाइड्रोजन गैस का छोटे लेवल पे करोगे तो पॉप साउंड होगा, बड़े लेवल पे करोगे तो पापा साउंड होगा। देखना क्या क्या होता है। लो हाइड्रोजन गैस निकलने लगी। आप लोग पीछे हो जाओ प्लीज। वो मैया, वो भाई साहब ये क्या